الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. دوست بزرگو, اسلام کے بنیادی ارکانوں میں سے ایک رکن زکوٰۃ ہے, جو ایک مالی عبادت ہے, جیسے نماز اور روزہ بدنی اور جانی عبادت ہے, ایسے ہی زکوٰۃ ایک مالی عبادت ہے. قرآن کریم میں تقریباً 82 مقامات پر اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا تذکرہ فرمایا ہے اور پورا اس کا ایک نظام بیان کیا ہے. زکوٰۃ کے فضائل ہیں, زکوٰۃ کے شرائط ہیں, زکوٰۃ کے مصارف ہیں, زکوٰۃ ادا نہ کرنے کی وعید ہے اور عتاب ہے. یہ سب چیزیں بڑی تفصیل کے ساتھ قرآن کریم میں بیان کی گئی. اسلام کے 5 بنیادی ارکان ہیں, جیسا کہ ہمیں معلوم ہے. سب سے اول لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی دینا, دوسرے نماز کا قائم کرنا, تیسرے زکوٰۃ کا ادا کرنا, چوتھے رمضان المبارک کے روزے رکھنا, اور 5ویں اللہ کے گھر کا حج کرنا. تو ان بنیادی ارکان میں سے ایک رکن زکوٰۃ ہے, جو مالدار مسلمان پر اللہ تعالیٰ نے اپنے شرائط کے ساتھ سال میں ایک مرتبہ فرض کی ہے. غریب پر نہیں ہے, صرف مالدار پر ہے, اور وہ بھی اپنے شرائط کے ساتھ ہے. جہاں شرائط پورے ہوں گے ان کو زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی, اور جہاں شرائط پورے نہیں ہوں گے ان کے ذمے کوئی زکوٰۃ نہیں ہے. زکوٰۃ کے معنی سمجھنا چاہیے. زکوٰۃ کے معنی ہیں پاک ہونا, اور دوسرے زکوٰۃ کے معنی ہیں بڑھنا, نشو نما پانا. زکوٰۃ کے معنی ہی میں یہ بات چھپی ہوئی ہے کہ جو آدمی زکوٰۃ ادا کرتا ہے اس کے مال کی حفاظت بھی ہو جاتی ہے, اور جو آدمی زکوٰۃ ادا کرتا ہے اس کے مال میں برکت اور اضافہ بھی ہوتا ہے, دونوں چیزیں. اس لیے زکوٰۃ کو کبھی بھی بوجھ, تاوان اور مصیبت نہیں سمجھنا چاہیے, بلکہ بڑی خوش دلی کے ساتھ, خندہ پیشانی کے ساتھ آگے بڑھ کر, پورا حساب لگا کر, آنے پائی کے ساتھ, بلکہ اضافے کے ساتھ آدمی کو زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے. ہم لوگ زکوٰۃ سے بچنے کے راستے اختیار کرتے ہیں کہ کوئی صورت ایسی نکل جائے کہ زکوٰۃ ادا کرنا نہ پڑے. اول تو زکوٰۃ ادا کرنا نہیں پڑے, اور اگر کرنی بھی پڑ رہی ہے تو بہت تھوڑی ادا کرنا پڑے, بچ جائے. اور آدمی یہ سوچتا ہے کہ میرے گاڑھے پسینے کی حلال کمائی جو میں نے محنت کر کے کمائی ہے اس کو میں خود ہی استعمال کروں, میں دوسرے کو کیوں دوں. حالانکہ یہ اصول ہماری زندگی کے بہت سارے کاموں پر لاگو ہی نہیں ہوتا.
दूसरे कामों में आदमी अपने हलाल कमाई से सामान ख़रीदता है और उसका 2.5% नहीं बल्कि आधे से भी ज़्यादा फेंक देता है, जानवरों को खिला देता है, ख़ुद बहुत कम इस्तेमाल करता है और कोई दर्द नहीं होता। जैसे मैं आपको मिसाल अर्ज़ करूं, आपने बाज़ार से तरबूज ख़रीदा, आपके मेहनत की कमाई है, आप तरबूज काट लेकर अपने घर पर आए, जब आपने उसका गूदा निकाला तो जो चीज़ आप खाएंगे उसके गूदे की और जो चीज़ आपने उसके छिलके के साथ या छिलका आप फेंकेंगे, अगर दोनों का आप वज़न करेंगे तो आपको छिलके का वज़न ज़्यादा मिलेगा और गूदे का वज़न कम मिलेगा। यहाँ तो आप आधे से ज़्यादा खुशदिली के साथ फेंक रहे हैं, जानवरों को डालने के, और काटने वालों से कहते हैं कि ज़रा ठीक से काटना, सफ़ेदी ना आ जाए, सिर्फ लाली लाली इसकी काटो, सफ़ेदी छोड़ दो, इसलिए कि वो मीठी नहीं होती है। और हालांकि वो पैसों से ख़रीदा गया है और उसको आदमी बाहर कूड़े में फेंक देता है, डस्टबिन में डाल देता है, जानवरों को डाल देता है। वहाँ तो आधे से ज़्यादा फेंकना या जानवरों को डालना गवारा है और यहाँ सिर्फ 2.5% अपने गरीब मुसलमान भाई को देना गवारा नहीं है। इसमें दिल दुखता है, इसमें सोचता है कि जितना बच जाए इतनी अच्छी बात है, जितनी ज़कात कम अदा करने की। ये मैंने एक मिसाल दी है, ऐसी सैकड़ों ज़िंदगी की मिसालें हैं। आदमी अपने हलाल और मेहनत के कमाई से सामान खरीद कर लाता है, कम इस्तेमाल करता है, ज़्यादा फेंक देता है। वहाँ सब कुछ बर्दाश्त है और ये बर्दाश्त नहीं है। इसलिए हमेशा आदमी को ज़कात खुशदिली के साथ देना चाहिए, बोझ नहीं समझना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि अल्लाह ने ज़कात का हिस्सा फ़र्ज ही कितना सा किया है। जो मैं आनाकानी करूँ जिसके अदा करने के अंदर, वो एक मिसाल मशहूर है कि इतनी सी मुसलमानी और उसमें भी आनाकानी। तो आदमी को ज़कात खुशदिली के साथ देना चाहिए, इससे हमारा ही फ़ायदा है। जो माल आप ज़कात अदा करके बच जाएगा, इसलिए अपना ही फ़ायदा है कि हमारे माल की हिफाज़त भी होगी और इंशाअल्लाह हमारे माल में इजाफा भी होगा और उसमें बरकत भी होगी। दूसरी चीज़ यह है कि खुदा न खास्ता अगर ज़कात की अदायगी में कोई कमी रह जाती है या ज़कात आदमी अदा नहीं करता, तो कुरान करीम की आयतों में ख़ुद इसकी बहुत बड़ी वईद है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم। जो माल कमा कर जमा करके रखते हैं, अल्लाह के रास्ते में अदा वो खर्च नहीं करते, ज़कात अदा नहीं करते, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उनको दर्दनाक अजाब की खबर दे दो। فبشرهم بعذاب أليم, दर्दनाक अजाब की खबर दे दो। और फिर ये फरमाया कि जिस माल की ज़कात अदा नहीं की जाएगी, यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फज़ूकु मा कुंतुम तकनिफुन। इस माल को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा और तपाकर इस ज़कात अदा न करने वाले की कमर पर, इसकी पेशानी पर, इसके पहलुओं पर दाग दिया जाएगा, इसको तकलीफ पहुँचाई जाएगी और इससे कहा जाएगा यही भी तुम्हारा माल है जिसकी तुम ज़कात अदा नहीं करते थे और खूब माल पर माल जमा करते थे। अल्लाह के नबी के इरशाद में ये फरमाया गया है कि जिस माल की ज़कात अदा नहीं की जाएगी वो एक सांप की शक्ल में तोक बनाकर गले में डाला जाएगा ज़कात अदा न करने वाले की। और आदमी जब उससे भागेगा और दूरी इख्तियार करेगा तो उससे ये कहा जाएगा कि अब क्यों भागते हो, इसको तो तुम अपने सीने से लगा कर रखते थे, तिजोरियों में छुपा छुपा कर रखते थे, यही वो माल है जो तुमने कमाया था जिसकी ज़कात अदा नहीं करी थी, ये सांप की शक्ल इख्तियार कर लेगा। इसलिए ज़कात अदा करना चाहिए जिन पर अल्लाह ताला ने ज़कात को फ़र्ज़ किया है, जो साहिब निसाब है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दो औरतें आईं,
आपने उनके हाथों में सोने के कंगन देखे, आपने उनसे पूछा क्या तुम इसकी ज़कात देती हो, उन्होंने कहा कि हम ज़कात तो नहीं देते। आपने फरमाया क्या तुम ये पसंद करोगी कि ये सोने के कंगन क़यामत में आग के कंगन बना दिए जाएं और उनको तुम्हारे हाथों में पहनाया जाए, कि अल्लाह के नबी हरगिज़ नहीं। फरमाया अगर तुमने इसकी ज़कात अदा नहीं की तो क़यामत के में यही सोने के कंगन तुम्हारे लिए आग के कंगन बन के तुम्हारे हाथों में पहनाए जाए, अगर उस आग से बचना चाहती हो तो इसकी ज़कात अदा किया जाए। मस्तूरात आम तौर से जेवर वाली होती है, उनके पास जेवरात होते हैं कम ज़्यादा, वो ये समझती हैं कि हमारे ऊपर तो कोई ज़कात ही फ़र्ज़ नहीं है, और अगर कुछ समझती भी हैं तो वो कहती हैं हमारे पास तो पैसे नहीं हैं, हम कहाँ से देंगे। लेकिन उनके ज़िम्मे ज़कात फ़र्ज़ है, या तो वो अदा करें या उनकी तरफ़ से उनके शोहर अदा करें। अगर नहीं अदा करेंगे तो ज़कात अदा न करने का जो वबाल दुनिया में है वो भी होगा और जो आखिरत में है वो भी होगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ज़कात अदा न करने की वजह से माल ज़ाय हो जाता है, और ये भी फरमाया कि कोई माल अगर उस पर कोई आफत आती है और वो ज़ाय होता है तो उसमें ज़कात में कोई ना कोई कमी रह जाती है, इसकी वजह से ज़ाय होता है, वरना वो ज़ाय नहीं। अगर ज़कात पूरी अदा हो जाए, अभी वक्त नहीं है वरना मैं आपको बताता, ऐसे वाक़यात भी हुए हैं कि जिस माल की ज़कात में कमी रह गई वो माल चोरी हो गया, और जब उन्होंने गौर किया तो पता चला कि हाँ थोड़ी बहुत कमी रह गई थी, और वो कमी ये थी समझ की बात कि उन्होंने अंग्रेज़ी सालों के एतबार से ज़कात अदा करी और अरबी साल के एतबार से ज़कात अदा करना चाहिए, 30 साल के अंदर एक साल की ज़कात का फ़र्क पड़ जाता है, तो ये भूल हो रही थी उनसे। वो समझ रहे थे अंग्रेज़ी एतबार से ज़कात फ़र्ज़ होती है, होनी चाहिए, होती है ज़कात चांद के एतबार से, तो 30 साल में एक साल की ज़कात का फ़र्क पड़ गया। हिसाब लगाकर सारी ज़कात जो बची हुई थी वो अदा कर दी, तो चोरों को अल्लाह ने हिदायत दी और उन्होंने वो माल जो लूट कर और चोरी करके ले गए थे घर वापस पहुंचा दिया। ये मैंने मुख्तसर करके आपको बताया। तो जब भी कोई माल ज़ाय होगा याद रखो वो ज़कात की कमी की बुनियाद पर हो, इसलिए ज़कात को खुश दिली के साथ और पूरा पूरा अदा करना चाहिए। ये याद रखना चाहिए कि हर किस्म के माल पर ज़कात फ़र्ज नहीं है। सोना चांदी चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, जेवरात की शक्ल में हो, इस्तेमाल कर सकते हो, करते हो या ना करते हो, बहरहाल सोना चांदी जिस शक्ल में भी है अगर वो निसाब के बराबर है तो उसकी ज़कात अदा की जाएगी। इसी तरह रुपया पैसा आदमी के पास है उसकी ज़कात अदा की जाती है। तीसरे जो माल तिजारत के लिए आदमी के पास होता है, जो बिज़नेस का माल होता है चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, कोई भी सामान हो बिज़नेस, यानी जो सामान आदमी ने इसलिए ख़रीदा है कि इसे बेचना है, वो माल तिजारत हो गया, वो कोई भी सामान हो, ऐसे सामान की आदमी को ज़कात अदा करना ज़रूरी है अगर उसकी कीमत निसाब तक पहुँच जाती है। सोने का निसाब 7.5 तोला है, चांदी का निसाब 52.5 तोला है, जिसके पास इतना सोना और इतनी चांदी है उसको ज़कात अदा करना चाहिए। लेकिन न सोना पूरा है न चांदी पूरी है, लेकिन दोनों को मिलाते हैं तो दोनों की कीमत 52.5 तोला चांदी के बराबर बन जाती है, तो इस आदमी को ज़कात अदा करना ज़रूरी है, ये साहिब निसाब है। इसी तरह रुपया पैसा आदमी के पास मौजूद है और इतना है कि उसमें 52.5 तोला चांदी आ जाए तो उसको भी अपने रुपये पैसे की ज़कात देना चाहिए। इसी तरह एक आदमी है उसके पास माल तिजारत है, तिजारत का माल अगर उसकी कीमत इतनी है जिसमें 52.5 तोला चांदी आ जाए तो ये भी साहिब निसाब है, इस माल का भी हिसाब लगाकर ज़कात अदा करना चाहिए। कोई भी चीज़ आपके पास निसाब के बराबर नहीं है, ना सोना ना चांदी ना रुपया पैसा ना माल तिजारत कोई सब, लेकिन सबको इकट्ठा करें तो सबकी कीमत 52.5 तोला चांदी के बराबर हो जाए तो ये आदमी भी साहिब निसाब है, इसको भी अपने माल की हिसाब लगाकर ज़कात अदा करना ज़रूरी है। ज़कात अदा करने के लिए सिर्फ इतनी सी बात है कि आदमी को अपने जब भी साल पूरा हो जाए, ज़रूरी नहीं है कि रमज़ान में ही हो, पूरे साल में जब भी उसका साल पूरा हो जाए, लोग आम तौर से रमज़ान में ज़कात अदा करते हैं, एक चीज़ अपन ने मुतय्यन कर ली कि भाई
रमज़ान की एक तारीख को मेरा साल पूरा होता है या 10 तारीख को मेरा साल पूरा होता है, तो 10 तारीख को आप देखें मेरे पास कितना है, रुपया कितना है, पैसे कितने हैं, सोना कितना है, चांदी कितनी है, इसी तरह माल तिजारत कितना है, उसका टोटल कितने रुपये बनते हैं, उसमें इतना कर लो, जितना लेना है आपको दूसरे से वो उसमें जोड़ लो और जितना देना है वो कम कर दो और फिर जो बच जाए आप उसका 2.5% अदा कर दो। बहुत आसान तरीका है ज़कात का, जो कुछ साल पूरा होने पर आप देख लो हमारे पास कितना है उसका हिसाब लगा लो और हिसाब लगा कर 2.5% अदा कर। कभी कभी ऐसा होता है कि साल पूरा होने से पहले ज़रूरतमंद सामने आ जाते हैं, अभी ज़कात का साल पूरा नहीं हुआ लेकिन उससे पहले कोई ज़रूरतमंद कोई ऐसा काम आ गया जिसमें ज़कात के पैसे देने चाहिए, आपने उसमें से ज़कात के पैसे दे दिए ज़कात की नीयत से, मसलन 1,00,000 रुपये आपके पास हैं उसमें से 2,500 रुपये ज़कात बनती है, 1,000 रुपये आपने साल पूरा होने से पहले किसी गरीब को दे दिए, तो अब साल पूरा होने पर आप हिसाब लगा लें 2.5 में से 1 दे चुके हैं, बाकी 1.5 बच गया है वो 1.5 बाद में अदा कर दें, इस तरह भी ज़कात अदा हो जाती है। लेकिन इतना याद रखना चाहिए कि ज़कात जब आदमी दे तो मुस्तहिक को तलाश करके और मुस्तहिक को ज़कात दे, ये ध्यान रखना ज़रूरी है। इसमें बहुत बड़ी भूल होती है हमसे जो समझने की है, क्या होता है ज़कात अदा करने वाला जो है वो ये देखता है मेरा भाई बेचारा बड़ा परेशान है, मेरी बहन जो है वो बेवा है, उसके घर में जो है ना कोई कमाने वाला नहीं है, मेरा फला रिश्तेदार जो है वो आजकल परेशानी में चल रहा है, उसकी परेशानी को देखकर आप ज़कात देते हैं। हालांकि देखना ज़रूरी यह है कि मैं जो ज़कात दे रहा हूँ मेरा ये फरीज़ा अदा होगा या नहीं होगा। अब एक औरत है वो बेवा है, मिसाल दर्ज कर रहा हूँ, एक औरत है बेवा है, उसका कोई कमाने वाला नहीं है, बच्चे छोटे हैं, अब आदमी सोचता है बेवा औरत है कोई कमाने वाला नहीं है लिहाजा इसको ज़कात दे दो, हालांकि उसके पास जेवरात होते हैं, वो तो शरीयत की नज़र में मालदार है, उसको तो खुद अपने जेवरात की ज़कात देना चाहिए, चे जाए कि आप उसको ज़कात देंगे तो आपने तो उसकी गुर्बत को देखा कि इसके घर में सुबह है शाम को नहीं है, शाम है सुबह नहीं है, इसका तो कोई कमाने वाला नहीं है, आपने बारीकी तो देखी नहीं कि इसके पास जेवर भी है, मैं ज़कात दूंगा तो मेरी ज़कात अदा होगी भी या नहीं होगी, और आपने उसकी मदद कर दी। याद रखें इस तरह आप ज़कात अदा करेंगे तो उसकी मदद तो हो जाएगी, आपकी ज़कात अदा नहीं होगी, आपका फरीज़ा आपके ज़िम्मे बाकी रह जाए। इसलिए शरीयत का हुक्म यह है जिस तरह नमाज का वक्त हो जाने के बाद नमाजी को नमाज पढ़ने के लिए वुजू का पानी तलाश करना होता है, एक आदमी है उसको नमाज पढ़नी है, नमाजी आदमी है, वक्त हो गया है तो वो तलाश करता है, भाई मुझे वुजू करना है, मैं कहाँ वुजू करूँ, पानी कहाँ मिलेगा, मस्जिद में लोग आते हैं नए लोग वो एकदम से देखते हैं भाई वुजू खाना कहाँ है, क्योंकि उनको नमाज पढ़ना, जैसे नमाज के लिए पानी तलाश किया जाता है वुजू करने के लिए, फरमाया ज़कात फ़र्ज़ हो जाने के बाद में मुस्तहिक को ऐसे तलाश किया करो। हम तो सोचते हैं जो आ गया ठीक है उसे दे देंगे, जो नहीं आया तो भाई ठीक है। अभी एक आध दिन पहले मेरे से एक साहब आए थे, कह रहे थे मेरे पास गुज़श्ता साल के पैसे रखे हुए हैं बहुत सारे, क्या अब उनकी भी ज़कात दूँ क्या, वो ज़कात के पैसे हैं। मैंने कहा दिए क्यों नहीं, कहने लगे कोई गरीब मिला ही नहीं। मैंने कहा तुमको पूरे शहर में कोई गरीब ही नहीं मिला, तुम्हारे मोहल्ले में तलाश करोगे तो तुम्हें मिल जाएगा कोई गरीब। तो लोग ये समझते हैं हमारे पास कोई आएगा तो दे देंगे कोई मांगने वाला, नहीं तो हमारे पास तो रखा हुआ ही है, ठीक है। ऐसा नहीं करना चाहिए, जैसे मैंने अर्ज़ किया ये हुक्म है शरीयत का, जैसे नमाजी वुजू के लिए पानी तलाश करता है जंगल में मुसाफिर, ऐसे तुम मुस्तहिक को तलाश करो कि कौन मुस्तहिक है कौन नहीं। बेचारे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपने हाल को छुपाए हुए होते हैं, अपनी गरीबी जाहिर नहीं करते इज्जत की वजह से, वो मुस्तहिक होते हैं, आप उन तक पहुँचाओ। इसलिए ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि हमारा ज़कात का माल मुस्तहिक को जा रहा है या नहीं जा रहा, मुस्तहिक देखकर आप दें। इसी तरह जो भी माल आप दें वो ज़कात की नीयत से दें, अगर ज़कात की नीयत से आपने दिया है तो ज़कात अदा होगी, आपने पैसे वैसे ही दे दिए किसी को और बाद में आप ज़कात की नीयत करना चाहें उसके अंदर तो नहीं कर सकते। जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि साहब मेरा कर्ज़ा फलां आदमी के ज़िम्मे है, वो दे नहीं सकता बेचारा गरीब आदमी है, तो अब मैं उसको ज़कात में काउंट कर लूँ,
वो ज़कात में काउन नहीं हो सकते। इसलिए नहीं हो सकते कि आपने जब दिए थे तो कर्ज़ा दिया था, आपने ज़कात की नीयत से थोड़े दिए थे। अब अगर आप उसको ज़कात में काउन करना चाहो, शुमार करना चाहो, तो वो ज़कात में शुमार नहीं है। बल्कि उसका तरीका एक ये है कि अगर आपको उसकी मदद ही करनी है और कर्ज़ा नहीं लेना है, तो आप मिसाल के तौर पर 10,000 रुपये का वो कर्ज़दार है आपका, आपको 10,000 रुपये लेने हैं। अब 10,000 रुपये आपको ज़कात के देने हैं, आप 10,000 रुपये दे दो उसको, ले भाई ये रख ले, और फिर उसके बाद उससे कहो कि भाई तेरे पास पैसे आ गए, ला मेरा कर्ज़ा दे दे, तो इधर आपकी ज़कात अदा हो जाएगी, वो आपको पैसे दे देगा, आपका कर्ज़ा अदा हो जाएगा। लेकिन आप पहले वाले कर्ज़ को ज़कात में शुमार करना चाहें तो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। इस तरह से इसी तरह ज़कात के लिए एक शर्त ये भी है कि आप किसी चीज़ के मुआवजे में न दें, बदले में न दें कि साहब मस्जिद के इमाम साहब हैं, लिहाजा जो है किसी मोहल्ले के मालदार साहब ने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, मस्जिद के पैसे बच जाएंगे, ज़कात तो देनी ही, अब कैसे तनख्वाह इमाम साहब को, मौजिन साहब को, मस्जिद के खादिमों को ज़कात से दे दो, ज़कात तो देनी ही, तो ज़कात के इस तरह नहीं, तनख्वाह अपने हिसाब से देंगे। अगर वो मुस्तहिक हैं तो आप ज़कात से उनकी मदद करिए। आपकी दुकान का मुलाजिम है, आप तनख्वाह उसकी ज़कात में से नहीं दे सकते, तनख्वाह अलग दीजिए जो हर महीने देते हैं। अब अगर वो गरीब आदमी है, मुस्तहिक है, तो आप ज़कात के ज़रिए से अलग से उसकी मदद कर दीजिए, तो ज़कात अदा हो। तो किसी भी मुआवजे और बदले के अंदर नहीं होना चाहिए ज़कात। इसी तरह ये भी समझना चाहिए कि ज़कात जिसको दी जाए वो गरीब को मालिकाना हैसियत से दी जाए, कि गरीब उसका मालिक हो जाए और उसको पूरा इख्तियार हासिल हो जाए, वो जो चाहे करे, तो ज़कात अदा होगी। आपने अपने दस्तरखान पर बुलाकर खाना खिला दिया तो ज़कात अदा नहीं होगी, इस तरह कोई मालिक नहीं बनाया जाता। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ये सोचा कि ज़कात के पैसे से कब्रिस्तान की दीवार टूट गई, इसको सही करा दो, तो कब्रिस्तान की दीवार का कोई गरीब मालिक थोड़ी होता है, आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। इसी तरह कोई बेचारा गरीब आदमी मर गया, उसके कफन दफन में आपने पैसे लगा दिए, तो वो कोई मालिक थोड़ी होता है, तो मर गया बेचारा, इस तरह आपके कफन दफन में उसके पैसे लगाने से ज़कात के ज़कात अदा नहीं होगी। आपने सोचा कि कोई हॉस्पिटल बन रहा है, चलो इसमें ज़कात के पैसे लगा दो, तामीर में इसकी ज़मीन खरीद लो, इसमें तामीर हो रही है, इसमें ज़कात के पैसे लगा दो, इसलिए कि हॉस्पिटल का कोई मालिक थोड़ी है, कोई गरीब मालिक थोड़ी है। तो मैंने अर्ज़ किया बुनियादी तौर पर मालिकाना हैसियत से गरीब को ज़कात देने से ज़कात अदा होती है। जिस चीज़ का कोई मालिक नहीं होता, मस्जिद में आपने ज़कात के पैसे से कुरान शरीफ ला के रख दिए, मस्जिद में ज़कात के पैसे से जानमाज बिछा दी, ऐसे ज़कात अदा नहीं होगी। मस्जिद में पंखा लगवा दिया, मस्जिद में और कोई काम आपने करवा दिया, क्योंकि मस्जिद का तो अल्लाह मालिक है, आप या कोई गरीब मालिक थोड़ी है। इसलिए ज़कात ऐसे लोगों को दी जाए जो गरीब हों, और मालिकाना हैसियत से उनको दी जाए कि वो पूरे तौर पर मालिक हो जाए, वो जो चाहें करें और जहाँ चाहें अपने इस पैसे को इस्तेमाल करें, अपने सामान को। हाँ, ये आपको इख्तियार है कि आप चाहें तो पैसे दे दें और आप चाहें तो सामान दे दें, दोनों काम कर सकते हैं। आपने पैसे दे दिए, कभी आप सोचें भाई पैसे हो सकता है ये आदमी गलत जगह इस्तेमाल कर दे, तो आपने ऐसा किया, सर्दी के मौसम में रज़ाई दे दी गरीब को, गर्मी के मौसम में आपने किसी को कूलर दिला दिया गरीब को, आपने सर्दी गर्मी के मौसम में किसी को पंखा दिला दिया ज़कात के पैसे से, तो मालिक हो जाएगा, वो चाहे तो अपने घर में लगाए, वो चाहे तो किसी को बेच दे, पूरा इख्तियार हासिल हो जाएगा उसको। तो चाहे तो पैसे दे दे, चाहे तो सामान दे दे, दोनों तरह आपको इजाज़त है, लेकिन जो भी दें वो मालिकाना हैसियत से दें। ज़कात के पैसे किसी ऐसी जगह इस्तेमाल ना करें जिसका कोई मालिक नहीं होगा। रिफाए आम के कामों में आप ज़कात के पैसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसी तरह ये भी याद रखना चाहिए कि ज़कात देने के अंदर अगर आदमी अपने करीबी रिश्तेदारों को ज़कात देता है तो इसमें दोहरा सवाब है, सिला रहमी का भी सवाब है और ज़कात की अदायगी का तो सवाब अपनी जगह है ही। मैं मोटी मोटी आपको बात बता दूं, जिनको ज़कात नहीं दे सकते करीबी रिश्तेदार, जैसे शोहर अपनी ज़कात अपनी बीवी को नहीं दे सकता, बीवी अपनी ज़कात अपने शोहर को नहीं दे सकती, माँ बाप अपनी ज़कात अपनी औलाद को नहीं दे सकते, बेटा बेटी, नवासा नवासी, पोता पोती, इनको ज़कात नहीं दे। इसी तरह औलाद अपनी ज़कात अपने माँ बाप को नहीं दे सकती। इसके अलावा जितने रिश्तेदार हैं, सगा भाई है, सगी बहन है, चचा हैं, चचाजाद भाई हैं, फूफा हैं, फूफी हैं,
फूफीजाद बहनें हैं, फूफीजाद भाई हैं, खालाजाद भान बहनें हैं, खाला हैं, इसी तरह और जो रिश्तेदार हैं जितने भी, अगर वो मुस्तहिक हैं और ग़रीब हैं तो आदमी उनकी मदद करेगा ज़कात के पैसे से या ज़कात के माल से, तो इंशाअल्लाह उनको ज़कात भी अदा हो जाएगी और आदमी को सिला रहमी का सवाब अलग से मिलेगा। लेकिन शर्त यही है, देखना ज़रूरी है कि वो मुस्तहिक भी हैं या नहीं। अगर मुस्तहिक हैं तो ज़रूर देना चाहिए। इसी तरह दीनी मदारिस होते हैं, जो दीनी मदारिस हैं जो इस उलमा की निगरानी में चलते हैं, माकूल उलमा की निगरानी में चलते हैं, जिनके सुफरा आते हैं चंदे के लिए, हर आदमी को नहीं देना चाहिए, ये मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ। आप जिन मदारिस को जानते हैं या उलमा जिन मदारिस को जानते हैं कि हाँ ये मदरसा है उलमा की निगरानी में चल रहा है, और ये उलमा जानते हैं इस बात को कि ज़कात का पैसा कहाँ खर्च होगा, किन गरीब बच्चों पर खर्च होगा, किन किन कामों में खर्च किया जा सकता है, जो इस बात को जानते हैं उनको ज़कात ज़रूर देना चाहिए। और जो बेचारे ऐसे हैं कि कोई भी मदरसे का मुतवल्ली बन गया और सोचेंगे भाई हम मदरसा खोलना चाह रहे हैं, ज़मीन ख़रीदेंगे, हम मदरसे की तामीर करेंगे, हम मदरसे की छत डलवाएंगे, हम मदरसिन को ज़कात के पैसे तनख्वाह देंगे, ऐसे लोगों को ज़कात नहीं देना चाहिए। बल्कि मैंने अर्ज़ किया जो उलमा की निगरानी में चल रहे हैं, जो जानते हैं इस बात को कि ज़कात के पैसे कहाँ लगाने चाहिए कहाँ नहीं लगाने चाहिए, वहाँ ज़कात दें, उन मदरसों में ज़कात दें, बहुत बड़ा सवाब है। इल्म की इशाअत का सवाब भी मिलेगा और इंशाअल्लाह ज़कात की अदायगी का सवाब भी मिलेगा। जिन नाबालिग बच्चों का बाप मालदार है उन नाबालिग बच्चों को भी ज़कात नहीं दे सकते। हाँ, जिन नाबालिग बच्चों का बाप गरीब है उस गरीब के नाबालिग बच्चों को भी आप ज़कात दे सकते हैं। इसी तरह सैयद को आप ज़कात नहीं दे सकते। इसी तरह जो सैयद हैं अल्लाह के नबी के ख़ानदान के, हज़रत फ़ातिमा की औलाद हैं, हज़रत हारिस की औलाद हैं, हज़रत अली की औलाद हैं, ये सैयद कहलाते हैं, लिहाजा ऐसे लोगों को ज़कात नहीं देना चाहिए। अगर गरीब हैं या मुस्तहिक हैं तो अपने हलाल दूसरे माल से ऐसे लोगों की मदद करना चाहिए, बहुत बड़ा अजर व सवाब है, लेकिन ज़कात का पैसा इनको नहीं देना चाहिए। इसी तरह ज़कात का पैसा गैर मुस्लिम को भी नहीं देना चाहिए, ना सदका फितर देना चाहिए और ना ज़कात का पैसा देना चाहिए। इसका ये मतलब नहीं है कि गैर मुस्लिम भाई की मदद मत करो। गैर मुस्लिम भाई अगर मुस्तहिक है, गरीब है, कोई ज़रूरतमंद है, बीमार है, आप उसकी ज़रूर मदद करो, लेकिन अपने दूसरे माल से उसकी मदद करो। ज़कात का पैसा तो मुसलमान मालदार से लिया जाता है, इसका उसूल है, और मुसलमान गरीब को दे दिया जाता है। मुसलमान मालदारों की ज़कात मुसलमान गरीबों को दी जाती है, गैर ईमान वाले को नहीं दी जा सकती। इसलिए ये मैंने मोटी मोटी बातें जो इस वक्त जहन में आई ज़कात से मुतालिक अर्ज़ की हैं, हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। और ज़कात को फिर अर्ज़ करूँगा, खुश दिली के साथ अदा करना चाहिए, पूरा हिसाब लगा कर अदा करना चाहिए, और हिसाब लगा कर वो जितना बनता है आदमी अदा करे, और बल्कि इससे ज़्यादा दे दे, कहीं ऐसा नहीं हो कि कोई कमी रह जाए। इस तरह सदक़ा फितर तय हो गया है, सदक़ा फितर एक आदमी की तरफ से 60 रुपये अदा किया जाएगा, आप हजरात तक इत्तला पहुँच भी गई होगी, 60 रुपये तय हुआ है इस साल सदक़ा फितर। लिहाजा जो रमज़ान से में अदा करना चाहें वो ज़कात के साथ अपना सदक़ा फितर भी अदा कर सकते हैं। अल्लाह हमें अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभानअल्लाह बिहम्दी, सुभानकअल्लाहुम्मा बिहम्दिक, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।